सवाल जो टेक्निकल इंटरव्यू में पूछा जाता है, ट्रांसफॉर्मर में से हमिंग की आवाज क्यों आती है? इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमारे लिए जरूरी है इससे पहले यह जानना कि मैग्नेटोस्ट्रिक्शन क्या है। मैग्नेटिक फील्ड के अपने दो बहुत बेसिक से नियम हैं जिनको मैग्नेटिक फील्ड नहीं तोड़ता। पहला नियम यह है कि दो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कभी भी आपस में एक दूसरे तो टच नहीं करती है। और दूसरा नियम यह है कि जब बहुत सारी लाइंस एक साथ निकलती है तो उन सभी के बीच में बराबर दूरी होती है, जिससे यह कहा जा सकता है कि मैग्नेटिक फील्ड एक गोलाकार या सर्कुलर शेप में ट्रैवल करती है। लेकिन अब अगर हम छोटे ट्रांसफॉर्मर के कोर का आकार देखें तो यह स्क्वायर या रेक्टेंगुलर शेप का होता है। इसका मतलब इसका मतलब यह हुआ कि किनारे वाले हिस्से में मैग्नेटिक फील्ड नहीं जाता। मतलब अगर वो मटेरियल वहां से निकल लिया जाए तो ट्रांसफॉर्मर की कॉस्ट कम की जा सकती है और इससे उसकी परफॉर्मेंस पर भी फर्क नहीं पड़ेगा। मगर यह सोच जितनी आसान दिखाई पड़ती है उतनी है नहीं। इसमें एक प्रॉब्लम है और वो प्रॉब्लम है सर्कुलर कोर की लैमिनेटेड शीट का आकार अलग अलग हो गया, जिससे अगर एक भी लेमिनेशन शीट खराब हुई तो उसी आकार की शीट मिलने में दिक्कत आती थी। तब इसका समाधान यह निकाला गया कि कोर को पूरा सर्कुलर नहीं बनाते हैं, सिर्फ इसके कोने वाले हिस्से का मटेरियल हटा देते हैं, बाकी बीच से ऐसे ही रहने देते हैं। यह आइडिया सभी साइंटिस्ट को पसंद आया और सभी बड़े ट्रांसफॉर्मर के कोर ऐसे ही बनने लगे। अब बात करते हैं कि इन सब के बीच में यह मैग्नेटोस्ट्रिक्शन कहां से आया। जब भी कोई फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में से मैग्नेटिक फील्ड पास होता है तो उसके डाइपोल के अरेंजमेंट चेंज होने से मटेरियल की शेप भी चेंज होती है। यह शेप चेंज होने के फोनिमिनॉन को ही मैग्नेटोस्ट्रिक्शन कहा जाता है। क्योंकि ट्रांसफार्मर कोर के अंदर सारी लेमिनेशन सेम शेप की नहीं है, इसीलिए मैग्नेटोस्ट्रिक्शन का प्रभाव भी इन पर अलग अलग होता है। और जब जब यह शेप चेंज होती है तो मटेरियल के आपस में रगड़ने से आवाज आती है। अब क्योंकि यह शेप चेंज 1 सेकंड में 100 बार होता है, इसीलिए यह आवाज हमें हमिंग जैसी सुनाई देती है। जितना ज्यादा बड़ा ट्रांसफॉर्मर उतना ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड और उससे उतना ज्यादा मैग्नेटोस्ट्रिक्शन और उतनी ज्यादा हमिंग नॉइज। अगर आपका भी कोई डाउट है तो आप उसको कमेंट में लिख दीजिए और ऐसी ही जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए ज्ञान तत्व को। धन्यवाद।